नमस्कार। आइए आज बनाते हैं रसम, जो कि एक साउथ इंडियन रेसिपी है। इसके लिए हमें चाहिए एक कुटनी। आप ग्राइंडर का भी उपयोग कर सकते हैं। इसमें हम 1 चम्मच धनिया ले लेंगे, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच काली मिर्च और 10-12 लहसुन की कलियाँ, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, उसे हम छील के काट लेंगे, 2 सूखी लाल मिर्च। आप चाहें तो हरी मिर्च का भी उपयोग कर सकते हैं। इसे इस तरह दरदरा हम कूट लेंगे। अब इसमें 2-3 कढ़ी पत्ते को हम हाथों से तोड़ करके इसी में कूट लेंगे, जिससे कि स्वाद और खुशबू दोनों ही बहुत ही बेहतरीन होगा। अब देखिए, हमने इमली को 25 ग्राम इमली लिया है। इसे 2 घंटे के लिए पानी में भिगो के रखा था। अब आप इसे हाथों से मसल लीजिए। टमाटर को अच्छी तरह से धो लेंगे। धो करके हम इसे बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। आपको रसम जितनी आवश्यकता हो उस हिसाब से आप टमाटर और इमली का उपयोग कर सकते हैं। अब इसे एक बड़े बर्तन में हम कढ़ी पत्ता और टमाटर को डाल देंगे। इसमें इमली के पानी में से थोड़ा सा ले करके हम इसी टमाटर में डालेंगे और हाथ से इसे मसल लेंगे टमाटर को, जिससे कि रसम का स्वाद बहुत ही बढ़िया होगा। आप इसे ग्राइंडर में यदि पीसते हैं तो इसका टेस्ट में फ़र्क आ जाएगा, इसीलिए आप इसे हाथों से ही मैश करें। एक कढ़ाई गरम करके 1 चम्मच राई और मेथी का तड़का देंगे। आप इसमें सूखी लाल मिर्च या हरी मिर्च का भी तड़का दे सकते हैं। अब इसमें हमने जो दरदरा मसाला कूट के रखा था उसे हमने डाल लिया है। इसमें 2-3 कढ़ी पत्ते भी आप डाल दीजिए। मैंने इस तड़के में कढ़ी पत्ता को डालना भूल गई थी, इसीलिए मैं ऊपर से कढ़ी पत्ता डाल रही हूँ। आप कोशिश कीजिएगा कि जब आप राई और मेथी का तड़का लगाएं उसी समय आप कढ़ी पत्ता भी डाल दें। और अब इसमें मसाले भून चुके हैं। इसमें हमने टमाटर जो मैश करके रखा था उसे डाल दिया है और जो इमली भिगा के रखा था पानी में उसे डाल दिया है। अब इस पानी के अलावा भी आप इसमें पानी मिला दें जितनी आपकी आवश्यकता हो। अब मैंने ज़रा सा इसमें गुड़ डाला है खटाई को बैलेंस करने के लिए। अब इसमें आप स्वाद के अनुसार नमक और हल्दी डाल दें और इसे हिलाते हुए ही हम पकाएंगे। इसको खूब तेज़ आंच करके इसे खौलाना नहीं है। आप जिस तरह कढ़ी बनाते वक्त आप हिलाते हैं चम्मच की सहायता से कढ़ी को, उसी तरह रसम को हम हिलाते हुए पकाएंगे। थोड़ी देर इसे पकाना है। इसमें अपने आप जब उबाल आने लगेगा तब हम इसमें 2-3 हरी मिर्च काट करके और इसमें डाल देंगे और गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे। देखिए, ये हल्का हल्का उबाल आ रहा है। इसी समय हम गैस को बंद करेंगे और इसे ढक्कन लगा के ढक देंगे कम से कम 20 मिनट के लिए। 20 मिनट के बाद हम इस रसम का उपयोग करेंगे। देखिए, हमारा रसम रेडी हो चुका है। आप इसे खाइए, खिलाइए। धन्यवाद।